दोस्तों जैसे कि अब सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो गया है, उसके अंदर बच्चों में सर्दी जुकाम के लक्षण होना, साथ ही खांसी होना एक आम सी बात है। तो बात करते हैं रेस्पिक्योर एलएस सस्पेंशन के बारे में। दोस्तों इसके कंटेंट्स की बात करें तो इसके अंदर लियोसल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और गुआफेंसिन आता है। ये सिर्फ बच्चों में कफ यानी खांसी होने पर और श्वास मार्ग में इन्फेक्शन होने पर इस्तेमाल की जाती है। तो दोस्तों ऐसे ही दवाएं संबंधी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।